तो देखिए गाइस, आज मुझे कौन सा फल मिला। इसे सिंदूर का फल बोलते हैं। इसे माता सीता लगाती थी। इसे सीता सिंदूर भी बोला जाता है। और ये है असली सिंदूर का फल। और इसे ये निकलता है छोटे छोटे बीज, जिससे हम सिंदूर भी बना सकते हैं, लिपस्टिक भी बना सकते हैं और आदि भी बना सकते हैं। और देखिए मेरी मम्मी अब इसे अपने घर लेके जा रही है। ठीक है, आपको कैसा लगा है वीडियो? लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए।